Hello students, how are you all? I hope you are all doing well. So today we are going to learn about the 5th standard poem Bird Bath. So let's begin with the poem of Bird Bath. सो देखिए यहाँ पे सबसे पहले जो मैं आपको स्टैंजा जो है ये फर्स्ट स्टैंजा इसका बर्ड बाथ का वो पढ़ूंगा और आपको एक्सप्लेनेशन बताऊंगा. देखिए, इन आवर गार्डन वी हैव अ मेड सच अ प्रिटी लिटिल पूल लाइंड विद द पेबल्स नीटली लेड फिल्ड विद द वाटर क्लीन एंड कूल. अब यहाँ पे जो है पोएट ने जो है वो क्या बोला है कि हमारे गार्डन में वी हैव मेड अ सच अ प्रिटी पूल, हमने जो है एक छोटा सा जो है गार्डन में पूल बनाया है. ठीक है, लाइंड विद द पेबल्स, उसमें जो है अलग अलग तरह के जो है हमने के स्टोन्स वगैरह जो है वो डाले हैं. एंड फिल्ड विद द वाटर क्लीन एंड कूल, और उसको जो है भरा हुआ है उस पूल को ठंडे वाटर से और साफ वाटर से. ठीक है, आगे देखिए नेक्स्ट स्टैंजा में क्या दिया हुआ है. When the sun shine warm and high, robbing cluster round its brink, never one comes flying by, but will flutter down to drink. अब यहाँ पे पोएट क्या बोल रहे हैं कि when the sun shine, जब सन जो है वो शाइन होता है, चमकता है, वार्म होता है, तो गर्मी का मौसम जब आता है, एंड हाई, तो रॉबिंग क्लस्टर, यहाँ पे जो आपकी क्लस्टर राउंड इट्स ब्रिंक, इसका जो यहाँ पे जो है दिया हुआ है कि रॉबिन्स को बोले, यहाँ पे बर्ड्स को बोले. यहाँ पे क्या आते हैं वो लोग, नेवर कम वन कम्स फ्लाइंग बाय, यहाँ पे जो है वो कभी भी आते नहीं थे, लेकिन जब से बट विल फ्लटर डाउन टू ड्रिंक, लेकिन वैसे जो है वो नहीं आते हैं, लेकिन जब से जो है हमने पुल बनाया है तब से जो है वो हमेशा जो आके यहाँ पे फ्लटर करते हैं, मतलब यहाँ पे आके उड़ते हैं और फड़फड़ाते हैं पानी में, एंड डाउन टू ड्रिंक, और नीचे आके जो है पानी पीते हैं. आगे देखिए, देन दे स्प्लैश एंड स्प्लैश एंड स्प्लैश, और वो क्या करते हैं पानी में खेलते हैं. ठीक है, अपने पंख को फड़फड़ाते हैं पानी में खेलते हुए. एंड स्पैटरिंग लिटिल शॉर्ट्स ब्राइट, और क्या करते हैं छींटे जो है वो उड़ाते हैं. शॉर्ट्स करते हैं मतलब शॉवर लेते हैं, एक तरीके से नहाते हैं वो. एंड ऑल अराउंड टिल ऑफ दे फ्लैश सिंगिंग स्वीटली देयर डिलाइट, और अपनी खुशी को जो है इजहार करने के लिए क्या करते हैं वो अच्छे से जो है क्या करते हैं अपने स्वीट अपने आवाज़ से क्या करते हैं गाना गाते हैं, और इन्जॉय जो है वो अच्छे से उसको अपने उस पूल को जो है वो अच्छे से करते हैं फ्लैश करके और वहाँ पे गाना गा के. तो इसी के साथ आपका जो है बर्ड बाथ का पोएम जो है वो आपका ख़त्म होता है. सो आई होप ये वीडियो आपको जो है अच्छे समझ में आ गया होगा. अगर आपको कोई भी डाउट है तो आप हमें कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं, उसका रिप्लाई मैं आपको तुरंत दूंगा. अगर ये वीडियो आपको पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, अपने फ्रेंड्स के बीच में शेयर कर दीजिए, और अगर अब तक भी आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दे बच्चों, और बेल आइकन पे प्रेस कर दे ताकि आपको हमारे आने वाले लेटेस्ट इंग्लिश लेसन, पोएम, एप्रिसिएशन, ग्रामर एंड राइटिंग स्किल वीडियोज़ ईजिली मिलते रहें. धन्यवाद. थैंक यू फॉर वॉचिंग.